सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है। कोई भी कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने के पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य ले। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए कोरेक्स टी कफ सिरप्स। कोरेक्स टी कफ सिरप्स का क्या यूज है, कब इसको यूज किया जाता है, कितने दिनों को यूज किया जाता है, ये यूज करने से आपको क्या बेनिफिट होता है, ये यूज करने से आपको क्या साइड इफेक्ट होते हैं, इसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन अलग है और ये किस प्रकार काम करता है और इसका डोज और ड्यूरेशन कितना होना चाहिए। तो कोरेक्स टी कफ सिरप्स के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए, यहाँ पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं कोरेक्स टी कफ सिरप, जो कि हमारे पास 100 ml का बोतल है, जिसकी एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी 122.68 यानी कि 122 रुपये की इसकी एमआरपी है। कोरेक्स टी कफ सिरप्स को फाइजर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक नामसस कंपनी है और बहुत सारे एलोपैथिक्स मेडिसिन भी बनाती है। कोरेक्स टी कफ सिरप्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर कंपोजिशन से कोडिन फॉस्फेट 10 mg, ट्रिप्टोलिडाइंस 1.25 mg इसके अंदर डाले गए हैं, यानी कि इसके अंदर दो मॉलिक्यूल्स डाले गए हैं जिसका नाम है कोडिन फॉस्फेट्स और ट्रिप्टोलिडाइंस डाले गए इसके अंदर। कोरेक्स टी कफ सिरप्स का यूज के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। सूखी खांसी यानी कि सूखी खांसी एक प्रकार की खांसी है जिसमें किसी भी प्रकार का बलगम या म्यूकस का उत्पादन नहीं होता है। ये गले में एक सुरसुराहट की अनुभूति या फिर खुजली पैदा कर सकता है और ठंड और फ्लू, एलर्जी या गले में जलन के कारण हो सकता है। कोरेक्स टी खांसी का सिरप गंभीर सूखी खांसी को दबाता है और आपको गले में जलन से राहत देता है। इसके अलावा ये एलर्जी के लक्षणों को भी कम करता है, जैसे कि आंखों से पानी आना, छींक और बहती नाक। कोरेक्स टी कफ सिरप्स का इस्तेमाल सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कोरेक्स टी कफ सिरप्स का डोज और ड्यूरेशन की बात करें तो इसका डोज और ड्यूरेशन अपने डॉक्टर की देखरेख में ले। अगर आप इसको कंटिन्यू बेस में इस्तेमाल करें, यानी कि अपने डॉक्टर की देखरेख में नहीं करें, कंटिन्यू बेस पर इसका सेवन करें तो कुछ साइड इफेक्ट का भी सामना करना पड़ सकता है। साइड इफेक्ट में आपको मिसली आना हो सकता है, उल्टी होना हो सकता है, कब्ज होना हो सकता है, चक्कर आना हो सकता है या फिर नींद आना हो सकता है, फिर सांस फूलना हो सकता है या फिर पसीना आना हो सकता है। तो ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो कोरेक्स टी कफ सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में ले। कोरेक्स टी कफ सिरप्स किस प्रकार काम करता है? कोरेक्स टी कफ सिरप्स के अंदर दो दवा रहती है, यानी कि कोडिन फॉस्फेट्स और ट्रिप्टोलिडाइंस, जो कि सूखी खांसी से राहत देता है। कोडिन एक कफ सस्पेंस है, यह ब्रेन में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी को दबाता है। ट्रिप्टोलिडाइंस एक एंटी एलर्जिक है, यह एक केमिकल मैसेंजर जैसे कि हिस्टामाइन्स की कार्यवाही को ब्लॉक करता है, जो कि एलर्जी के कारण होने वाली खांसी को ट्रिगर कर सकता है। कोरेक्स टी कफ सिरप्स आपको कोई भी मेडिकल या फार्मेसी या केमिस्ट में मिल जाएगा। कोरेक्स टी कफ सिरप्स एक शेड्यूल H1 ड्रग है। कोरेक्स टी कफ सिरप्स के लिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन आवश्यक रहता है। कोरेक्स टी कफ सिरप्स को यूज करने के पहले अपने जनरल फिजिशियन या फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करें, बाद में कफ सिरप्स का इस्तेमाल करें। अपने मन से कोरेक्स टी कफ सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। तो कोरेक्स टी कफ सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट हो तो मेरी कमेंट सेक्शन में बताएं, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में मेरा आईडी है वहां पर बताएं। कोरेक्स टी कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोस। यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए था। कोई भी कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने के पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।